जय श्री राम दोस्तों, आज आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल दामोदर में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों टॉप 5। हाँ दोस्तों, बेस्ट टॉप 5 वाटर रॉड के बारे में, जिनकी प्राइस रेट दोस्तों आपको 500 रुपीज यानी कि दोस्तों 500 रुपए की प्राइस रेट के नीचे नीचे कौन सी वाटर रॉड आने वाली है जो दोस्तों आपको वाटर हीटर का हीट करके देगी, वो भी दोस्तों 500 रुपए के नीचे नीचे। वो बातें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखना। अब दोस्तों बिना देरी के चलते हैं आज के हमारे धमाकेदार टेक्निकल वीडियो की तरफ। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इस वीडियो के कुछ नियम बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको किसी भी वाटर रॉड पर डिटेल से इंफॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मैं नहीं दे पाऊंगा। यदि दोस्तों किसी भी यानी कि दोस्तों टॉप 5 वाटर रॉड में से किसी भी वाटर रॉड पर यदि आपको डिटेल से जानकारी जाननी है फिर इंफॉर्मेशन चाहिए तो दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आपके लिए उस टॉपिक पर इंफॉर्मेशन इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए बनाकर ले आ सकूं। तो दोस्तों बिना देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के हमारी पहली वाटर रॉड को, जो आने वाले दोस्तों बजाज मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से। तो दोस्तों जिस वाटर रॉड का पूरा नाम होने वाला दोस्तों बजाज इमरेशन, हाँ दोस्तों बजाज इमरेशन वाटर रॉड, जिसका काम होने वाला है दोस्तों वाटर को हीट करना। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके कुछ बेसिक्स के बारे में, यानी दोस्तों बेसिक इंफॉर्मेशन के बारे में। तो दोस्तों इस रॉड में आपको दोस्तों वाटर शॉक प्रूफ पिन देखने को मिलने वाली। हाँ दोस्तों इसमें आपको शॉक प्रूफ ट्रिपल लेयर पिन देखने को मिलने वाली है। और दोस्तों इसमें आपको 1.5 किलोवाट पावर देखने को मिलने वाली। और दोस्तों इसके एक्स्ट्रा पावर की बात करें तो दोस्तों आपको 1500 वाट के इसके मेंटेन पावर देखने को मिलने वाली। और दोस्तों इस रोड में आपको बहुत सारे स्पेसिफिक्स बहुत सारे बेसिक्स देखने को मिलने वाली है। यदि आपको इस पर कंप्लीट वीडियो चाहिए कि इसे हम कैसे परचेज कर सकते हैं, साथ साथ इसमें कौन कौन से और फीचर्स देखने को मिलने वाले, तो दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस बजाज मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से आने वाली इस वाटर रॉड की हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट क्या होने वाले। तो दोस्तों इस वाटर रॉड की हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट होने वाली दोस्तों 469 रुपीज यानी कि दोस्तों 469 रुपए की प्राइस रेट में आप इस वाटर रॉड को परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मेरे द्वारा बताई गई ये पहली सबसे धमाकेदार वाटर हीटर रॉड आपको कैसी लगी आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अब दोस्तों चलते हैं आज के हमारी सीरीज के दूसरे वाटर रॉड हीटर की तरफ, जो दोस्तों आने वाली है वी गार्ड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से, जिसका पूरा नाम होने वाला दोस्तों वी गार्ड वाटर हीटर रॉड। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी कुछ बेसिक्स के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको 1000 वाट की पावर देखने को मिलने वाली है। और दोस्तों इसमें आपको स्टेनलेस स्टील का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इसमें आपको वेट की बात करें तो दोस्तों इस वाटर रॉड का वेट आपको 450 ग्राम का देखने को मिलने वाला है। साथ में दोस्तों बात कर लेते हैं इस वाटर रॉड की, जो दोस्तों वी गार्ड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से आने वाले, इसकी हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट क्या होने वाली। तो दोस्तों इस वाटर हीटर रॉड की हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट होने वाली दोस्तों 449 रुपए। हाँ दोस्तों 449 रुपए की प्राइस रेट में आप इस वी गार्ड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से आने वाले इस वाटर रॉड को परचेज कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अभी सर्दियां आने वाली या फिर सर्दियां आ चुकी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मेरे द्वारा बताई गई अभी तक ये 2 वाटर हीटर रॉड आपको कैसी लगी आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अब दोस्तों चलते हैं आज के हमारी सीरीज के तीसरे सबसे धमाकेदार वाटर हीटर रॉड की तरफ, जो दोस्तों आने वाली ए एंड वाई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से, जिसका पूरा नाम होने वाला दोस्तों ए एंड वाई वाटर हीटर रॉड। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इस वाटर हीटर रॉड की कुछ बेसिक्स के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको शॉक प्रूफ एंड वाटर प्रूफ फीचर्स यानी कि वाटर प्रूफ स्मार्ट फीचर्स देखने को मिलने वाले। साथ में दोस्तों इसमें आपको मेटल वाटर हीटर देखने को मिलने वाले, यानी कि दोस्तों इसके मटेरियल की बात करें तो दोस्तों वो आपको मेटल का देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इसके पावर की बात करें तो दोस्तों वो आपको 2000 वोट की पावर देखने को मिलने वाली है। और दोस्तों इसमें आपको वेट की बात करें यानी कि दोस्तों ए एंड वाई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से आने वाले इस वाटर हीटर रॉड का वजन कितना होने वाला, तो दोस्तों इसका वजन होने वाला 600 ग्राम यानी कि दोस्तों 600 ग्राम का आपको इसका वेट देखने को मिलने वाला है। अब दोस्तों जान लेते हैं इस ए एंड वाई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से आने वाले इस वाटर हीटर रॉड की हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट क्या होने वाली। तो दोस्तों इस वाटर हीटर रॉड की हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट होने वाली दोस्तों 370 रुपए। हाँ दोस्तों 370 रुपए की प्राइस रेट में भी आप एक अच्छी खासी वाटर हीटर रॉड को परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं आज के हमारी सीरीज के चौथे सबसे धमाकेदार वाटर हीटर रॉड की तरफ। तो दोस्तों आज का हमारा चौथा वाटर हीटर रॉड आने वाला दोस्तों विलबर्ग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से। तो दोस्तों विलबर्ग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरफ से आने वाली इस वाटर हीटर रॉड का नाम होने वाला दोस्तों विलबर्ग वाटर हीटर रॉड। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इस वाटर हीटर रॉड की कुछ बेसिक्स के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको
कॉपर मतलब कॉपर वाटर हीटर देखने को मिलने वाला है। यानी कि दोस्तों इसके मटेरियल की बात करें तो दोस्तों आपको कॉपर का देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इसमें आपको वाटर प्रूफ फीचर्स यानी कि दोस्तों वाटर प्रूफ एक्सटेंशन देखने को मिले, यानी वाटर प्रूफ पावर के साथ देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इसमें आपको ISI मार्क का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। यानी कि दोस्तों ISI मार्क समझ सकते हो आप कितना पावरफुल मार्क होता है, जिसकी वजह से दोस्तों आपको इससे शॉक प्रूफ भी मान सकते हो। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी और बेसिक्स की। तो दोस्तों इसमें आपको 100 यानी कि दोस्तों 1000 वॉट की पावर भी देखने को मिलने वाली है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसे वाटर रेट की, जिसका पूरा नाम होने वाला दोस्तों विलबर्स की हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट क्या होने वाले। तो दोस्तों इसकी हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट होने वाली दोस्तों 349 रुपए। हाँ दोस्तों 349 रुपए की प्राइस रेट में पे आप एक अच्छी खासी ISI मार्क की वाटर हीटर रोड को भी परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं आज के हमारी सीरीज के 5वीं और सबसे आखिरी वाटर हीटर रोड की तरफ, जो दोस्तों सबसे सस्ती वाटर हीटर रोड होने वाली है, जिसे दोस्तों आप आसानी से परचेज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये किन के लिए होने वाली वीडियो के आगे बताने वाला हूँ डिटेल्स के साथ। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वाटर हीटर रोड का नाम क्या होने वाला है, साथ में दोस्तों इसके कुछ बेसिक्स क्या देखने को मिलने वाले। तो दोस्तों इस वाटर हीटर रोड का नाम होने वाला ERH इंडिया मिनी वाटर हीटर रोड। तो दोस्तों मिनी के नाम सुनते ही आपको पता चल जाएगा कि ये छोटी वाटर हीटर रोड होने वाली है। तो दोस्तों ये इतनी छोटी होने वाली है कि इससे आप बाल्टी में गर्म पानी नहीं कर सकते। इसमें आप यदि आप कप में या फिर कोई किसी भी प्रकार के लोटे में पानी यदि गर्म करना चाहो तो दोस्तों आप इस वाटर हीटर की सहायता से कर सकते हैं। यदि दोस्तों आप बाल्टी में पानी गर्म करना चाहो तो दोस्तों 3 से 4 घंटे आराम से लग जाएंगे एक बाल्टी को गर्म करने के लिए। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसके कुछ बेसिक्स के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको वाटर प्रूफ स्मार्ट फीचर्स इसमें इसके साथ देखने को मिलने वाला है। साथ में दोस्तों ये मिनी वाटर हीटर रोड होने वाली है। और दोस्तों बात कर लेते हैं इस मिनी वाटर हीटर रोड की, जो दोस्तों जिसके लिए आप यदि आपको दोस्तों इसमें यदि आपको टी यानी कि चाय गर्म करनी है या फिर कॉफी गर्म करना, तो भी दोस्तों आप इस वाटर हीटर का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्राइस रेट हमारे भारतीय मार्केट में क्या होने वाले। तो दोस्तों इस मिनी वाटर हीटर रोड की हमारे भारतीय मार्केट में प्राइस रेट होने वाले दोस्तों 99 रुपीज, यानी कि दोस्तों अंडर 100 रुपीज। यहाँ दोस्तों 99 रुपए की प्राइस रेट में भी दोस्तों आप इस मिनी वाटर हीटर रोड को परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इस सीरीज की सबसे सस्ती और सबसे चीपेस्ट प्राइस रेट की वाटर हीटर रोड होने वाली है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मेरे द्वारा बताई गई टॉप 5 वाटर हीटर रोड आपको कैसी लगी आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ऐसी ही धमाकेदार टेक्निकल वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, ताकि हमारी ऐसी ही वीडियोस की सब नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके जैसे हम उस वीडियो को अपलोड करें। तो दोस्तों फिर मिलता है ऐसी धमाकेदार टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।